आज हम बनाएंगे चाउमीन, बिल्कुल रेस्टोरेंट के तरह। और आप लोग इस सिंपल विधि से बनाएंगे तो बिल्कुल आप लोगों को रेस्टोरेंट की जैसी फील आएगी। तो चलिए गाइस, देर ना करते हुए हम चाउमीन बनाते हैं और आप लोगों को दिखाते हैं। चलिए, सबसे पहले हम भिगोनी में 5 गिलास पानी डाल के हम इसे गर्म होने के लिए रख देते हैं। और यहाँ हम प्लेट रख दिए है, इससे हमारे जल्दी बॉयल हो जाएगा पानी। और अब हम यहाँ पे थोड़ा सा ऑयल डाल देते हैं, इससे हमारे नूडल्स आपस में नहीं चिपकेंगे, अलग अलग होंगे। तो यहाँ हम 1 चम्मच नमक भी ऐड कर देते हैं। और यहाँ नूडल्स, ये देखिए मैंने पूरा 1 पैकेट यूज़ लिया है नूडल्स के, तो ये मैंने इसे डाल देती हूँ। और पानी बहुत खौलता हुआ है, तो अब इस बात का भी ध्यान रखिएगा, आराम से ही डालिएगा, छींटे आ सकते हैं। तो मैं यहाँ चम्मच की सहायता से इसे चला लेती हूँ और इसी प्रकार से आप लोगों को भी चलाना है और हमें बॉईल होने के लिए वेट करना है। चलिए, अभी हमारा बॉईल हो चुका है अच्छे से, तो हम यहाँ पे आराम से डाल देते हैं छन्नी की सहायता से। और हमें यहाँ पे ठंडा पानी की यूज़ लेनी है, क्योंकि अगर हम ठंडे पानी से धोते हैं तो हमारे ये नूडल्स अच्छे खिले खिले हो जाते हैं और ऐसे जैसे एक गांठ सी नहीं बनती इसमें। तो ये प्रोसेस आप ज़रूर करिएगा। और मैं इसे अच्छे से इसकी पानी को थोड़ा सा झरका के फिर उसके बाद मैं उस बर्तन में ट्रांसफ़र करूँगी। और देखिए कितने अच्छे से बॉईल हुआ है नूडल्स। अब हम यहाँ पे कढ़ाई चढ़ा दिया है और ऑयल ले लिया है। उसके बाद हमने ये वेजिस है, जैसे कि प्याज और ये शिमला मिर्च, हरी मिर्च और ये अदरक लहसुन, जो मैंने छोटे छोटे बारीकों से काटा हुआ है स्लाइस में। तो सबसे पहले हम हरी मिर्ची डालते हैं, उसके बाद हम ये अदरक और लहसुन, उसके बाद हम यहाँ प्याज भी ऐड कर देते हैं। और हमने यहाँ पत्ता गोभी भी लिया है, इसे भी हमने लंबे लंबे टाइप से हमने इसे चॉप किया हुआ है। और यहाँ हमने शिमला मिर्च जो है इसको हम पहले थोड़ा सा भून लेते हैं, क्योंकि थोड़ा सा प्याज का कच्चापन दूर हो जाएगा, फिर हम तभी हमारे पत्ता गोभी ऐड करेंगे। तो इसे हम थोड़ा सा और कुक होने देते हैं। उसके बाद हम यहाँ पे हम पत्ता गोभी भी ऐड कर देते हैं। तो हमें ज़्यादा इसे कुक नहीं करना है, क्योंकि अगर हम ज़्यादा कुक करेंगे तो ये जो क्रंचीपन है चाउमीन में वो नहीं आ पाएगा। तो इस बात का आप लोग भी ध्यान रखिए। अब मैं यहाँ पे इस स्टेज में हमने गरम मसाला, लाल मिर्च पाउडर और इसे मिक्स कर लेते हैं हम। तो इसे हमने चला लिया है। अब हम यहाँ पे सोया सॉस डालते हैं, थोड़ा सा ही आपको भी डालना है, थोड़ा सा कलर लाने के लिए, जैसे मैंने डाला है। और आप थोड़ा सा विनेगर डालेंगे, क्योंकि इसकी मात्रा ज़्यादा होने से हमारे चाउमीन खट्टापन आता है। तो इस बात का आप लोग ध्यान रखिएगा। और यहाँ मैंने चिल्ली सॉस ऐड कर रही हूँ, तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा ही यूज लूँगी। चिल्ली सॉस की भी बच्चे भी खाएंगे के अकॉर्डिंग, वो हमें ज़्यादा तीखा नहीं बनाना है। तो ये हम इस प्रकार से चलाएंगे अपने वेजिस को। अब यहाँ पे हम नूडल्स डालते हैं। तो यहाँ आपको थोड़ा थोड़ा सा लेके एक बार में मत डालिएगा, क्योंकि हमारे ये मसाले और नूडल्स में मिक्स नहीं होंगे। तो आपको थोड़ा थोड़ा करके फिर आप ऐसे ही इस प्रकार से आप चलाइए। तो फिर आप वापस से फिर आप दोबारा में नूडल्स को डालना है। तो मैं भी ऐसे ही कर रही हूँ, देखिए। और मैं दूसरा वाला बहुत गर्म था, मुझे बहुत गर्म लग रहा था। तो मैं अंदर ही अंदर बहुत गर्म है, बाहर ठंडा था पर अंदर बहुत गर्म थी। तो मैंने ये दूसरे बार में भी लिया है, इसे भी फिर हम चला लेते हैं। उसके बाद हम तीसरे बार में हम सब ले लेंगे।
और मैंने यहाँ ले लिया है। अब हम स्वाद अनुसार नमक ले लेंगे। तो हमने डाल दिया नमक भी। अब हम ये संडासी से आपको पकड़ के और अच्छे से चला लेनी है। तो ये कुछ इस तरीके से इसे आपस इसे लंबे लंबे से थोड़े से रेसे बना के इसे आपको चाउमीन को देखिए, आप देख सकते हैं इस तरीके से आप जितना भी इस तरीके से हिलाएंगे उस तरह आपके अच्छे से सारे मसाले की फ्लेवर आपके नूडल्स में जाएंगे और आपका नूडल्स बहुत अच्छा बनेगा। तो कितना अच्छा लग रहा है ना यम्मी सा नूडल्स। तो बस यही है प्रोसेस चाउमीन बनाने का। तो आप लोग देख सकते कितना रेस्टोरेंट टाइप का चाउमीन बना हुआ है। अब हम एंड में इसे केचप डालते हैं, टमाटो केचप। तो इसे भी हम डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो थोड़ा सा ही डालिएगा ताकि इसका भी फ्लेवर जाए और बैलेंस बना रहे हमारे स्पाइसी और थोड़े से ये केचप का। तो अब चाउमीन बन के तैयार है। चलिए टेस्ट कर। तो हमारे चाउमीन बन के तैयार है, बिल्कुल रेस्टोरेंट के तरह देख सकते हैं आप लोग गाइस। तो अब हम इसे टेस्ट करके आप लोगों को बताते कैसा बना है। तो मैंने ये बिल्कुल परफेक्ट बनी है। आप लोग भी बनाइए, खाइए और अनुभव लीजिए। और आज का ये चाउमीन कैसे बना आप लोग ज़रूर कमेंट कीजिए। और आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़रूर लाइक कीजिए और चैनल पे नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। इससे मुझे आप लोगों का सपोर्ट मिलता रहेगा। तो मैं और नए नए ऐसी रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करती रहूँगी। आज के लिए धन्यवाद।